तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास है तरबूज जो कि हमने बिछा दिए हैं नीचे, और ये तरबूज अब इनके ऊपर चढ़ने वाला है ये रोड रूलर। और देखते हैं कि तरबूजों को कैसे मसलता है, जिस तरह इसने और भी दूसरी चीज़ों को मसलता है। और देखते हैं कि पिछली वीडियो में इसने बोतलों को मसला था, अब देखते हैं कि तरबूजों का क्या हशर नशर करता है। तो देखते हैं कि क्या ये जब इसके ऊपर चढ़ता है तो तरबूज का जूस वगैरह निकल पाएगा या नहीं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा मज़े वाली होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। यहाँ पर ये हाल हो चुका है तरबूजों का, जो कि आपने हमारे सामने ये वीडियो हमने दी, इसने बिल्कुल तरबूजों का कीमा बना दिया है। तो कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको मज़ीद डेली बेस पे ऐसी वीडियो मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।